Do you remember the day when you dreamt about your college life at an NLU? Do you actually remember the day when you thought about studying in an NLU? At that day, you thought the only thing that mattered to you was to crack CLAT and you could do anything for that. And today, here you are with me thinking about millions of questions and only 3 months left to CLAT. How to score well in mocks, how to study current affairs, how to revise and how to practice. 1 year ka course and 3 months left to revise. How many hours should I study in one day? How many mocks should I take in 1 week? Will I even be able to crack CLAT or will I just end up like a failure? Hey guys, if you don't know me, I'm Chia and I'm a CLAT mentor. Every day I see many students who are facing this problem. They have to crack CLAT in 3 months. And they have no strategy whatsoever. I get nervous as to how will you students do so much in so little time. Is that even possible? But after talking to a lot of my students in NLU, researching a lot of strategies and talking to great educators, I have come to this point that 3 months are good enough to revamp your strategy and crack CLAT. So this video is an advice to all my students and each and every CLAT aspirant as to how you can crack CLAT in 3 months. Just get a pen and paper and start noting down whatever I am telling you and let's get started. So here I will be majorly talking about 4 things. Number 1, ideal time to solve a particular amount of questions. Number 2, strategy for approaching questions in each subject. Number 3, how to take mocks and how to analyze them. And number 4, topics that you should never miss in each subject. But before that, 2 basic things. First, do you know the subject, their syllabus and their weightage in CLAT? If you don't know, then there are 5 slides for you for each subject. You can screenshot these so that you can refer to them in the later stages. Second, have you started taking mocks? अगर तुमने अभी तक मॉक्स लिखना चालू नहीं किया है तो फिर बहुत लेट हो चुका है, लेकिन आई विल हेल्प यू आउट। अगर तुमने कोचिंग ऑलरेडी एनरोल कर रखी है तो उस कोचिंग के हिसाब से ऑफलाइन रेगुलर मॉक्स देते रहो, जो कि मोस्टली वीक में एक बार होते होंगे, बट दूसरी कोचिंग्स की भी टेस्ट सीरीज खरीद लो ताकि एक डायनामिक ओवरव्यू मिले ऑफ डिफरेंट काइंड ऑफ मॉक्स एंड डिफरेंट काइंड ऑफ लैंग्वेजेस। अगर आप सेल्फ स्टडी वाले स्टूडेंट हो तो फिर तो आपको आज ही ज्यादा से ज्यादा अलग अलग कोचिंग्स के डायनामिक कल्चर को जानने के लिए, डायनामिक मॉक के लैंग्वेजेस को जानने के लिए टेस्ट सीरीज ले लेना चाहिए एंड हर वीक कम से कम 2 मॉक्स देना चालू कर देना चाहिए। नाउ लेट्स फाइनली गेट स्टार्टेड। सो फर्स्ट पॉइंट इज आइडियल टाइम, 120 क्वेश्चंस एंड 120 मिनट्स। आई नो, डबल द एफर्ट। अब इस डबल द एफर्ट के लिए 3 चीजें हमेशा के लिए ध्यान रख लो। Revise your basics, read efficiently and solve with focus. In these crucial 3 months, let's start maximizing your attempts. Jitna tum attempt karoge, utne achhe marks aane ki sambhavna hoti hai. Obvious si baat hai, jab tum attempt karte ho, to jo tum galat questions karte ho, unpe tumhara attention zyada jata hai than jo questions tumne kiye hi nahi hote. Tumhe pata chalta hai ki tum kya galti kar rahe ho aur us galti ko sudhar ke tum negative marking ko positive marking mein convert kar sakte ho. Here is in this slide the time that you should need to complete each subject section. Please screenshot and refer later. According to the slide, 115 minute mein tumhara mock complete ho jayega. Ideally, correct? Lekin tum abhi bhi agar mere jaise maths mein ekdam dabba goal hai, to 5 minute maths se chura ke tum CR, English, legal reasoning kisi mein bhi invest kar sakte ho. Don't tell this secret to everyone. We will talk a lot more about mock strategy and all in the 3rd point. While let's move on to 2nd point. 2nd point is strategy. Strategy for CR. तो basic सी बात है, CR में question is the king. मतलब अगर तुम question ढंग से नहीं पढ़ोगे तो passage को पढ़ने का कोई मतलब ही नहीं निकलेगा।
जब तुम क्वेश्चन पढ़ रहे हो तो ये समझो कि तुमसे क्वेश्चन पूछ क्या रहा है, क्योंकि मोस्टली ये क्वेश्चन जो होता है वो बहुत ट्रिकी तरीके से बनाया जाता है। जब तुम पैसेज पढ़ रहे हो तो कोशिश करो कि प्रेमिसेस तो तुम्हें समझ में आ रहे हैं, लेकिन ये प्रेमिसेस तुम्हें किस कंक्लूजन की तरफ लीड कर रहे हैं तुम्हें ये मालूम होना चाहिए। तो पैसेज में कंक्लूजन को एक्सट्रैक्ट करना ही तुम्हारा सबसे इंपॉर्टेंट टास्क होना चाहिए। इंग्लिश इंग्लिश की स्ट्रैटेजी बहुत सिंपल है, जो लिखा है वो पढ़ो, जो क्वेश्चन पूछा है उसे आंसर करो, लेकिन तुमको एक पर्टिकुलर तरीके से इंग्लिश को सॉल्व करना होता है, और वो तरीका होता है द QPO मेथड। क्यू एज इन क्वेश्चन, पी एज इन पैसेज एंड ओ एज इन ऑप्शन। तो पहले तुम क्वेश्चन पढ़ोगे, क्वेश्चन को पढ़ के ये समझोगे कि क्वेश्चन तुमसे पूछ क्या रहा है, फिर तुम पैसेज पे आओगे, पैसेज को एज इट इज पढ़ोगे, क्योंकि मोस्टली इंग्लिश में बहुत डायरेक्ट क्वेश्चंस होते हैं एंड ये डायरेक्ट क्वेश्चंस को सिर्फ तुम्हें ढूंढना होता है पैसेज में। एंड ऑप्शंस, ऑप्शंस में दो तरीकों से आप ऑप्शंस की तरफ जा सकते हैं। फर्स्ट इज द इंक्लूसिव मेथड, एज इन कितनी चीजें इंक्लूड की गई हैं, एंड सेकेंड इज द एक्सक्लूसिव मेथड, एज इन कितनी चीजों को एक्सक्लूड करके आप अपने आंसर तक पहुंच सकते हैं। अब मैथ्स की स्ट्रैटेजी पे बात कर लेते हैं। मैथ्स की स्ट्रैटेजी बहुत ही सिंपल, स्वीट और स्वामी टाइप की है। अगर पैसेज समझ में नहीं आया है तो नॉर्मल सी बात है, क्वेश्चन का सपोर्ट लो। क्वेश्चन और पैसेज एक दूसरे को हमेशा सपोर्ट करते हैं। अगर आप क्वेश्चन समझ जाएंगे तो हो सकता है कि पैसेज को भी आप डिकोड कर सकें। फर्स्ट, सेकेंड ये होगा कि तुमको वेब चार्ट्स, डायग्राम्स एटसेट्रा बनाना आना चाहिए, टेबल्स बनाना सीखो। अगर तुम इनको बना के सॉल्व करोगे तो अगर कोई क्वेश्चन को सॉल्व करने में तुम्हें 5 मिनट लग रहे हैं तो इनकी हेल्प से 2 मिनट लगेंगे। तो इनको बनाना वेस्ट ऑफ टाइम नहीं है, बल्कि तुम इससे टाइम बचा सकोगे। जीके, जीके में भाई कोई स्ट्रैटेजी काम नहीं करती। इतने सालों से पढ़ रहे हो क्लैट के लिए और अभी भी सोचो कि कोई ट्रिक या कोई स्ट्रैटेजी जीके के लिए काम कर जाएगी। अगर जीके का क्वेश्चन आता है तो हो गया, नहीं आता है तो फिर रहने दो, क्योंकि जीके में कोई स्ट्रैटेजी नहीं लगती, सिर्फ पढ़ाई लगती है। कोशिश करो ज्यादा से ज्यादा चीजें कवर कर सको ताकि ज्यादा से ज्यादा मार्क्स आ सके। दैट्स इट। लीगल की स्ट्रैटेजी के लिए मैं एक नया वीडियो ला रही हूँ, क्योंकि उसमें बहुत सारा डिटेल होता है एंड इट्स वेरी वेरी लेंथी। उसके हर बेसिक सब्जेक्ट के ऊपर मुझे तुमसे बात करनी पड़ेगी, जो मैं इस वीडियो में कंप्लीटली कर नहीं पाऊंगी। तो आधा अधूरा छोड़ने से बेटर है, नेक्स्ट सैटरडे मिलते हैं। अब थर्ड मेजर पॉइंट पे आ जाते हैं, दैट इज मॉक एंड इट्स एनालिसिस। तो भाई सबसे पहले तो मॉक देना चालू करो प्रभु, नहीं तो बहुत बहुत पीछे हो जाओगे। सबसे इंपॉर्टेंट स्ट्रैटेजी जो मॉक के लिए है वो ये है कि अब तुम्हें अटेम्प्ट्स बढ़ाने की बहुत ज्यादा जरूरत है। सेकेंडली, तुमको बहुत जरूरत है कि तुम ये समझो कि कौन सा सब्जेक्ट तुम पहले अटेम्प्ट करना चाहते हो और कौन सा बाद में करना चाहते हो। एक सीरीज बनाओ जो तुम्हारे लिए फेवरेबल हो। ये किसी की भी बात मत सुनना, खुद की स्ट्रैटेजी बनाना और प्लीज आराम से मॉक करना, डोंट बी वेरी पैनिक्ड। तीसरी बात ये कि जब भी तुम मॉक देने जाते हो तो ये समझो कि हर चीज टाइम बाउंड है, तो जब तुम प्रैक्टिस कर रहे हो तभी भी टाइम बाउंड करो, ताकि तुम्हारी हैबिट हो जाए एक टाइम के अंदर किसी भी चीज को कंप्लीट करने की। मॉक्स देने से मत डरो, मॉक्स से भी ज्यादा डिफिकल्ट है एनालिसिस करना। एनालिसिस करना सीखो। जब तुम कोई भी मॉक देते हो तो उसमें गलत की रीजनिंग देखते हो कि गलत क्वेश्चन क्यों गलत हुआ है, लेकिन सही की भी रीजनिंग देखो। जब तुम ये जानोगे कि तुम्हारा सही जो क्वेश्चन है वो कैसे सही हुआ, तब तुम्हें वो थॉट प्रोसेस बनाने में इजियर होगा। जब तुम अपने सही थॉट को रीजन कर पाओगे और ये समझ पाओगे कि हाँ ये तुक्का नहीं था, तो तुम्हें कॉन्फिडेंस आएगा। सेकेंडली, रिपोर्ट कार्ड बनाओ। मैंने रिपोर्ट कार्ड की एक बेसिक जो टेबल होती है वो दी हुई है इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स, एंड यू कैन गो एंड डाउनलोड इट एंड इवन प्रिंट इट, और उस पे आप अपने स्कोर्स चढ़ा सकते हो, अपने रैंक्स दिखा सकते हो, एंड देन उससे समझ में आएगा कि वन मॉक टू अनदर जब तुम हॉप करते हो तो तुम उससे बेहतर कर रहे हो या उससे वर्स कर रहे हो। एनालिसिस में बहुत ज्यादा हेल्प होगी इससे। फोर्थ मेजर पॉइंट है, टॉपिक्स दैट यू शुड नेवर मिस इन क्लैट। तो इसको भी सब्जेक्ट वाइज देखते हैं।
पहले लेकिन यहाँ पे इंग्लिश उठाएंगे क्योंकि इंग्लिश का बेसिक है कि तुम्हें रीडिंग बहुत ज्यादा करनी है, अपनी वोकैबुलरी को थोड़ा सा और बढ़ाओ बाय रीडिंग, लिसनिंग और इवन वॉचिंग. तो तुम रीड कर सकते हो काफी अच्छी बुक्स, मैंने रीडिंग लिस्ट भी डिस्क्रिप्शन में डाल रखी है, वो भी देख लो. अदर देन दैट, जब तुम फ्री होते हो एंटरटेनमेंट के लिए कुछ करना चाहते हो तो भाई पॉडकास्ट सुन लो, उससे भी ज्यादा अच्छा वेब सीरीज भी देख सकते हो. वेब सीरीज की लिस्ट और एक डिटेल्ड वीडियो भी मैं लेके आने वाली हूँ, सो स्टे ट्यून टू द चैनल एंड सब्सक्राइब. ओ भाई, सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स इंग्लिश में तो भूल ही गए, टोन्स. इतना बड़ा भंडार है, तुम कभी पूरा नहीं कर सकते हो, आई नो, बट कोशिश करो कि हो सके. मैं टोन्स पे एक वीडियो ला सकती हूँ. अदर देन दैट, फिगर्स ऑफ स्पीच भी बहुत नेसेसरी है, मैं दोनों पे वीडियोस ला सकती हूँ. तुम बताओ कि मैं इन दोनों में से कौन सा वीडियो पहले लाऊं इन द कॉमेंट्स. देखो, सीआर में तुम्हें सिर्फ प्रैक्टिस बचा सकती है, कोई ऐसे टॉपिक्स नहीं है जो तुम कवर कर सकते हो. बट फिर भी अगर तुम ये जानना चाहते हो कि जो बेसिक इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जिनको तुम कभी नहीं लीव कर सकते हो, जिनके ऊपर ज्यादा प्रैक्टिस करनी चाहिए, तो वो ये चार हैं: कंक्लूजन, इन्फ्रेंस, स्ट्रेंथनिंग एंड वीकनिंग. इन चारों को कर लोगे तो एक बेसिक अमाउंट ऑफ नंबर्स अर्न करना ईजी हो जाएगा. मैथ्स, मैथ्स मुझे मालूम है, आई शेयर दिस फीलिंग विथ यू, बहुत डिफिकल्ट होता है, उसको अप्रोच करना भी बहुत डिफिकल्ट होता है. एंड इसलिए चार टॉपिक्स जो तुम्हें कहीं ना कहीं 5, 6, 5 से 11 नंबर तक, अगर तुम्हारी किस्मत अच्छी है तो 11 नंबर तक पहुंचा सकता है, एंड अगर तुम्हारी किस्मत बुरी है तो 5 नंबर तक तो ला ही सकते हो, वो चार पॉइंट्स हैं. नंबर 1 परसेंटेज, नंबर 2 रेशियो एंड प्रोपोर्शन, नंबर 3 प्रॉफिट एंड लॉस, एंड नंबर 4 सिंपल इंटरेस्ट एंड कंपाउंड इंटरेस्ट. अब ये चार टॉपिक्स के बाद भी अगर तुम्हारे पास टाइम बच जाए, इन केस मैं बोल रही हूँ, तो टाइम स्पीड डिस्टेंस एंड टाइम एंड वर्क भी कर सकते हो, क्योंकि इसके क्वेश्चंस रेकरिंग हैं. अच्छा, ये तो हो गई टॉपिक्स की बात, लेकिन मैथ्स में एक स्किल बहुत ज्यादा नेसेसरी होती है, दैट इज तुम्हें बार ग्राफ्स, लाइन ग्राफ्स और पाई चार्ट्स को रीड करते आना चाहिए. अगर तुम इनको रीड करना सीख गए ना, तो आधे से कम वक्त में तुम आराम से क्वेश्चन पेपर को सॉल्व कर पाओगे. सो जस्ट फॉलो दिस एंड डोंट फॉरगेट द टॉपिक्स. लीगल के 4 मेजर सब्जेक्ट्स के बारे में तुम्हें मालूम है: कॉन्स्टिट्यूशन, क्राइम, टॉट एंड कॉन्ट्रैक्ट्स. ये तो तुम्हें पढ़ने ही पड़ते हैं, कुछ भी हो जाए. एंड ऑब्वियसली अगर तुम किसी कोचिंग में एनरोल्ड हो तो तुम ऑलरेडी इसकी क्लासेस ले रहे हो. लेकिन उसके अलावा जो लॉज तुम्हारे लिए पढ़ना नेसेसरी हो सकता है एंड जिसके क्वेश्चंस बहुत रेकरिंग होते हैं, वो है फैमिली लॉ, इंटरनेशनल लॉ, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स एंड टॉपिक्स दैट आर रिलेटेड टू करेंट लीगल डेवलपमेंट. आपको मालूम ही होगा कि अभी नए क्रिमिनल लॉज का बिल पार्लियामेंट में पास नहीं हुआ है बट टेबल्ड है, तो उस बिल के बारे में भी क्वेश्चंस आ सकते हैं, या फिर तो करेंट अफेयर्स में या फिर लीगल रीजनिंग में, तो उसको मिस आउट मत करना. बस पुट योर क्वेरीज इन कॉमेंट्स और डीएम मी ऑन इंस्टाग्राम एंड डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब. बाय.